Hello students, welcome once again in the last lecture of this amine compounds. And we know that at presently we are located at the NCERT exemplar, and in last lecture we completed the MCQs with a one correct answer and more than one correct answer. And now we focus on the short answer type of question, short answer type of questions, and we starts with the question number 38. And we know that this all this type of the questions. So, what is the role of nitric acid in the nitrating mixture used for the nitration of benzene? So, in the case of HNO3, right? So, in the case of HNO3, act as a base in the nitrating mixture. Okay, for what is the meaning of nitrating mixture? Concentrated HNO3 and concentrated H2SO4. And H2SO4 acts on HNO3 to generate an electrophile, means nitronium ion. Next, 39. Why is NH2 group of aniline acetylated before carrying out nitration? देखिए, इसमें मैं थोड़ी ज्यादा बात करना चाहता हूँ. We know that the due to the strong activating effect of NH2 group. NH2 group की अच्छी activating effect की होने की वजह से क्या होगा? Aromatic amines readily undergo electrophilic substitutions reactions, right? And it's difficult to stop the reactions at the monosubstituted stage, right? Usually the reactions occurs to give a 2,4,6 tri-substituted amines. जैसे हमने देखा था कि aniline on treatment with bromine water, so directly it gives a 2,4,6 tri-bromoaniline. लेकिन हमें देखिए, if however we wish to stop the reactions at the monosubstitution stage, the activating effect of the NH2 group is reduced by acetylation. So, the acetyl group being an electron withdrawing, they attracts the lone pair of the electrons of the nitrogen atom towards itself. So, usse kya hoga? So, as a result, the lone pair of the electrons on the nitrogen atom is now not exclusively available for the donation to the benzene ring. So, hence the activating effect of NH2 group is reduced. आपको मालूम है, this method is known as a protection of the amino group by acetylation and can be used to stop the reactions at the mono substitution stage by preventing the formation of di and tri substitution products. देखिए, acetylation of aniline gives acetanilide, ये हमें सभी को पता है. So bromination of acetanilide with a bromine with a bromine followed by acid hydrolysis gives para bromo aniline as the major product. तो इसमें मुझे दो नहीं मिले हैं, मैं एक ही पे इसी तरह से हम देखने पा रहे हैं कि nitration का जैसे हमने देखा था कि nitration of acetanilide with a concentrated HNO3 and concentrated H2SO4 and followed by the acid hydrolysis, we know that it gives a para-nitroaniline is the major product. समझ में आ रहा है? थोड़ा मैंने लंबा समझाया हुआ है ताकि आपको पूरी तरह से मालूम हो सके. 14 नंबर के जो क्वेश्चंस है वहां पे हमें पूछा गया है कि व्हाट इज द प्रोडक्ट ऑफ C6H5CH2NH2 रिएक्ट्स विद HNO2. तो हमें मालूम है कि बेंजाइल एमाइन होता है वो नाइट्रस एसिड में, तो सिंपली NH2 इज कन्वर्टेड इनटू देयर रिस्पेक्टिव हाइड्रोक्सिल ग्रुप और नाइट्रोजन का जो इवॉल्व है वो निकल जाएगा. व्हाट इज द बेस्ट रिएजेंट टू कन्वर्ट नाइट्राइल टू प्राइमरी एमाइन, राइट? तो यहां पे आप देखिए कि नाइट्राइल में से प्राइमरी एमाइन के लिए लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड या सोडियम इथेनॉल भी हम यूज करते हैं. सोडियम अल्कोहल और लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड भी हम यूज करते हैं. नंबर 42 में हमें दिखाया गया है कि गिव द स्ट्रक्चर ऑफ ए इन द फॉलोइंग रिएक्शंस. समझ में आ रहा है? देखिए, यहां पे मुझे ये जो स्ट्रक्चर दिया हुआ है, फिर उसका डायज़ोटाइजेशन और फिर मुझे यहां पे रिडक्शन बताया है, तो मैं उसका डायज़ोटाइजेशन करूंगा तो N2Cl में चला जाएगा, और फिर उसका H3PO2 इन प्रेजेंस ऑफ कॉपर में मैं इसका रिडक्शन करूंगा तो ये निकल जाएगा पूरा ग्रुप. तो अभी तो ये हो जाएगा 3-methyl-nitro-benzene. ये तो फिर से वो पुराना वाला है कि व्हाट इज हिंसबर्ग रिएजेंट. यहां तो वो काफी लंबा किया हुआ है लेकिन हम शॉर्ट में इसलिए लग सकते हैं. जस्ट वन लाइन ही मुझे यहां पे लिखनी है कि दिस बेंजीन सल्फोनाइल क्लोराइड इज नॉन एज एन हिंसबर्ग रिएजेंट. नेक्स्ट 44 नंबर में हमें दिया गया है कि व्हाई इज बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड नॉट स्टोर्ड एंड यूजुअली अनयूज्ड इमीडिएटली आफ्टर इट्स प्रिपरेशंस.
यहां पे काफी लंबा लिखा हुआ है, हमें मालूम है कि बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड इज सिंपल, हमें यहां पे इतना ही लिखना है कि विच इज अनस्टेबल, देयरफॉर इट कांट बी स्टोर्ड, सो इंस्टेड इट इज यूज इमीडिएटली आफ्टर बाय इट्स प्रिपरेशन. इतना लंबा खींचने की कोई जरूरत नहीं है, समझ में आ रहा है. 45 नंबर का क्वेश्चन हमें यहां पे दिया गया है, व्हाई डज एसिटाइलेशन ऑफ NH2 ग्रुप ऑफ एनिलीन रिड्यूस इट्स एक्टिवेटिंग इफेक्ट. अभी मैंने समझाया था कि द एक्टिवेटिंग इफेक्ट हमें ऑफ NH2 ग्रुप कैन बी कंट्रोल्ड, राइट. मैंने आपको प्रोटेक्शन प्रोसेस भी दिखाया था, बाय प्रोटेक्टिंग द NH2 ग्रुप बाय एसिटाइलेशन विद एसिटिक एनहाइड्राइड, देन कैरिंग आउटसाइड द डिजायर्ड सब्स्टिट्यूशंस फॉलोड बाय हाइड्रोलिसिस ऑफ द सब्स्टिट्यूटेड एमाइन टू द सब्स्टिट्यूटेड एमाइन. तो यहां पे क्या होता है कि हमें मालूम है कि ड्यू टू द इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग इफेक्ट जो होती है एसिटाइल ग्रुप की, सो द लॉन पेयर ऑफ द इलेक्ट्रॉन ऑफ नाइट्रोजन एटम इज अट्रैक्टेड बाय द सी डबल बॉन्ड ग्रुप. तो उसकी वजह से एज ए रिजल्ट लॉन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन फॉर नाइट्रोजन एटम इज नॉट एक्सक्लूसिवली अवेलेबल फॉर डोनेशन फॉर टू द बेंजीन रिंग, हेंस एक्टिवेटिंग इफेक्ट ऑफ NH2 ग्रुप इज रिड्यूस्ड, राइट. 46th में हमें दिया गया है कि एक्सप्लेन व्हाई मिथाइलेमाइन इज स्ट्रॉन्गर बेस देन मिथेनॉल. तो हमें मालूम है कि जो नाइट्रोजन होते हैं इसमें इसकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है वो ऑक्सीजन से कम होती है, यानी इसका जो लॉन पेयर है वो इजीली अवेलेबल हो सकता है. सो नाइट्रोजन इज अ लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव देन ऑक्सीजन, देयरफॉर द लॉन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ऑन दिस नाइट्रोजन इज मोर इजीली अवेलेबल फॉर डोनेशन. तो एज अ रिजल्ट क्या होगा, मिथाइल एमाइन इज स्ट्रॉन्गर बेस देन मिथेनॉल. फिर व्हाट इज द रोल ऑफ पीरिडीन इन द एसिटाइलेशन रिएक्शंस ऑफ एमाइन्स. यहां पर भी थोड़ा लंबा लिखा हुआ है, मुझे तो सिर्फ इतना ही दिखाना है कि पीरिडीन इज बीइंग अ बेस दे रिमूव द हाइड्रोक्लोरिक एसिड फॉर्मिंग ड्यूरिंग द रिएक्शंस. जो HCl निकल रहा है वो एसिडिक है तो वो उसको पीरिडीन हटा देगा, तो उसकी वजह से मुझे यहां पर उसका यूजेस है वो करना पड़ेगा. नेक्स्ट मुझे यहां पे दिखाया गया है 48 नंबर का क्वेश्चन, अंडर व्हाट रिएक्शंस कंडीशंस मींस एसिडिक और बेसिक द कपलिंग रिएक्शंस ऑफ एराइल डायजोनियम क्लोराइड विथ एनिलीन इज कैरीड आउट. देखिए अंडर स्ट्रांगली बेसिक कंडीशंस, जैसे बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड होते हैं विच इज कन्वर्टेड इंटू डाई एजो हाइड्रोक्साइड, राइट, और डायजोएट, बोथ ऑफ विच आर नॉट इलेक्ट्रोफाइल एंड हेंस डू नॉट कपल विथ एनिलीन. So on the other hand, in highly acidic conditions, aniline gets converted into anilinium ion. So as a result, aniline is no longer nucleophilic acid. So it's not coupled with diazonium chloride. Therefore, the reactions carried out under mild condition. जैसे pH इसका 4 से 5 के बीच में हो तो मैं उसका reactions यहाँ पे करवा रहा हूँ. 49 में हमें दिया गया है कि predict the products of the reactions of aniline with bromine in non-polar solvent such as CS2. तो यहां पे क्या होगा कि मुझे मालूम है कि इफ नॉन पोलर सोलवेंट्स, जो जैसे मैंने पहले पोलर लिया था तो एक साथ 3 ब्रोमीन चले गए थे, लेकिन नॉन पोलर में क्या होगा, द रेजोनेंस स्ट्रक्चर इन्वॉल्विंग द सेपरेशन ऑफ पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज आर नॉट स्टेबिलाइज्ड बाय डायपोल डायपोल इंटरेक्शन विद अ नॉन पोलर सोलवेंट. तो उसकी वजह से एक्टिवेटिंग इफेक्ट ऑफ NH2 इज रिड्यूस. So hence mono substitutions occur only at ortho and para position, giving a mixture of ortho bromo aniline, लेकिन जो minor है, और para bromo aniline as a major product. Clear? इस तरह से हम दिखाएंगे, arrange the following compounds in increasing order of the dipole moment. Dipole moment में हमें बताना है, तो हमें मालूम है कि oxygen is more electronegative than nitrogen. So, उसकी वजह क्या होगी, जो मेरा डायपोल मोमेंट होता है ऑफ इथाइल अल्कोहल इज हायर देन ऑफ द इथाइल एमाइन. फिर प्रोपेन के बारे में बात की थी, प्रोपेन हाउएवर इज द लीस्ट डायपोल मोमेंट बिकॉज इट इज ऑलमोस्ट नॉन पोलर मोलेक्यूल. सो ये ऑर्डर उसका मिल जाता है. व्हाट इज द स्ट्रक्चर एंड IUPAC नेम ऑफ द कंपाउंड ऑफ एलाइल एमाइन. तो बिल्कुल सिंपल है, प्रोप 2 in 1 एमाइन. ई नहीं आएगा यहां पे, ये थोड़ी मिस्टेक है, अब आप उसको रेक्टिफाई कर लीजिए. फिर यहाँ 52 नंबर में है, राइट डाउन द IUPAC नेम ऑफ दिस कंपाउंड, NN डाइमिथाइल बेंजीन एमाइन या NN डाइमिथाइल एमिनो बेंजीन, या हम उसको एनिलीन भी लिख सकते हैं, एनिलीन भी लिख सकते हैं, या मैं यहां पे बेंजीन एमाइन भी लिख सकता हूं, राइट. ये आइथर और है, समझ में आ रहा है, फाइन. फिर मुझे यहां पे दिखाया गया है कि कंपाउंड जेड है, उसकी मोलिकुलर फॉर्मूला है C3H9N, राइट. रिएक्ट्स विथ अ बेंजीन सल्फोनाइल क्लोराइड टू गिव अ सॉलिड एंड इनसॉल्युबल इन अल्कली.
देखिए ये हिंसबर्ग के साथ, यानी इसका मतलब ये टर्शरी तो नहीं है, क्योंकि ये आइधर प्राइमरी होगा या सेकेंडरी होगा। फिर यहां पे कहते हैं कि इनसोल्युबल इन अल्कली है, तो इनसोल्युबल इन अल्कली तो सेकेंडरी होते हैं, समझ में आ रहा है। फिर से एमाइन जो होते हैं, मेरा कंपाउंड जो जेड वाला है, जो बेंजीन सल्फोनाइल क्लोराइड के साथ रिएक्ट करता है, तो गिव्स अ प्रोडक्ट विच इज इनसोल्युबल इन अल्कली, देयरफॉर प्रोडक्ट डज नॉट हैव अ रिप्लेसेबल हाइड्रोजन ऑन द नाइट्रोजन एटम। दूसरी भाषा में या दूसरे शब्दों में हम कहे तो द एमाइन जेड इज अ सेकेंडरी एमाइन, सो ओनली सेकेंडरी एमाइन हैविंग अ मोलेक्यूलर फॉर्मूला C3H9N इज इथाइल मिथाइल एमाइन। तो ये इथाइल मिथाइल एमाइन होना चाहिए। नेक्स्ट मुझे यहां पे 54 में दिखाया गया है अ प्राइमरी एमाइन RNH2 कैन बी रिएक्टेड विथ अ CH3X टू गेट सेकेंडरी एमाइन्स, राइट। देखिए सेकेंडरी एमाइन्स एंड RNHCA3, बट द ओनली डिसएडवांटेज इज दैट टर्शियरी एमाइन एंड क्वार्टरनरी एमोनियम सॉल्ट्स आर ऑल्सो ऑब्टेंड एज अ साइड प्रोडक्ट। कैन यू सजेस्ट अ मेथड वेयर RNH2 फॉर्म्स ओनली सेकेंडरी एमाइन्स। तो हमें तो मालूम ही है कि प्राइमरी एमाइन्स रिएक्ट विद अ क्लोरोफॉर्म इन प्रेजेंस ऑफ अल्कोहलिक KOH टू फॉर्म आइसोसाइनेट एंड विच अपॉन कैटालिटिक रिडक्शन गिव्स ओनली सेकेंडरी एमाइन। तो हमें उस तरह से हम सेकेंडरी एमाइन ही ये जो रिएक्शन है वो यहाँ पे मुझे दिया गया है। फिर यहाँ पे मुझे दिखाया गया है 55 में कंप्लीट द फॉलोइंग रिएक्शंस। तो आपको यहाँ पे दिखाया गया है फिनोल है और BDC है, कपलिंग रिएक्शन है, हमें मालूम है इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन होगा, तो वो एजोडाई बनाएगा, जैसे पैरा हाइड्रोक्सी एजोबेंजीन की जो एजोडाई है वो यहाँ पे मुझे मिल पाएंगी। नेक्स्ट मुझे यहाँ पे दिया गया है 56 में वाई इज एनिलीन सोल्यूबल इन एक्वियस हाइड्रोक्लोरिक एसिड। हमें मालूम है एनिलीन रिएक्ट विद हाइड्रोक्लोरिक एसिड टू फॉर्म एनिलीनियम क्लोराइड एंड विच इज वाटर सोल्यूबल। तो इस तरह से हम दिखा सकते हैं। नेक्स्ट मुझे यहाँ पे दिखाया गया है सजेस्ट अ राउट बाई विच द फॉलोइंग कन्वर्जन कैन बी अकम्प्लिश्ड। आपको देखिए यहाँ पे सी डबल बॉन्डो को इसने कहाँ पे डाल दिया है, NHCH3 में डाल दिया है, यानी मुझे क्या करना पड़ेगा, ये निकालना पड़ेगा सी डबल बॉन्डो। तो इसको निकालने के लिए मेरे पास हॉफमैन प्रोसेस है, हॉफमैन ब्रोमेमाइड, तो वो निकल गया साइक्लोहेक्सामाइन में चला गया। फिर मैं उसको क्या करूंगा, ये प्राइमरी एमाइन को मैंने उसको कार्बाइलेमाइन टेस्ट में डाल दिया है, तो साइक्लोहेक्साइल कार्बाइलेमाइन मुझे मिला या साइक्लोहेक्साइल आइसोसाइनेट भी हम बोल सकते हैं। फिर उसका रिडक्शन मैंने कैटालिटिक रिडक्शन करवाया है, तो वो साइक्लोहेक्साइल मिथाइल एमाइन में चला गया है। समझ में आ रहा है। सेम क्वेश्चंस यहाँ पे एक और तरीके से भी यहाँ पे दिया गया है। अब देखिए 58 नंबर में आपको दिखाया गया है कि आप ए और बी को आइडेंटिफाई कीजिए। तो मुझे मालूम है कि देखिए ये जो KCN के साथ रिएक्शंस करेंगे तो यहाँ Cl निकल के CN आ जाएगा, और फिर वो CN का ही हम रिडक्शन करेंगे तो वो कहां पे चला जाएगा, NH2 में चला जाएगा, CH2NH2 में चला जाएगा, जो मैंने अभी बोला था कि साइनेट में चला जाएगा। तो ये जो कंपाउंड है मेरा 2-2 क्लोरो इथाइल साइक्लोहेक्सेन 1-1 का जो कंपाउंड है, तो उसका केसिन के साथ न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हुआ तो वो चला गया है 3-2 ऑक्सो साइक्लोहेक्साइल प्रोपेन नाइट्राइल में। फिर उसका कैटालिटिक हाइड्रोजिनेशन होकर तो वो 2-3 एमिनो प्रोपाइल साइक्लोहेक्साइल 1-1 में चला गया। ये जो मेरा कंपाउंड है वो है बी। समझ में आ गया। फिर मुझे यहाँ पे दिखाया गया कि हाउ विल यू कैरी आउट द फॉलोइंग कन्वर्जन्स। अभी कन्वर्जन्स की बात यहाँ पे शुरू हो रही है। आपको बनाना है टोल्यूइन में से पेरा टोल्यूडीन। अब देख लीजिए मुझे यहाँ पे NH2 लाने के लिए मुझे यहाँ पे NO2 लाना पड़ेगा, यानी फर्स्ट मुझे उसको नाइट्रेशन करना पड़ेगा। तो ये जो प्रोसेस है तो हम पहले उसको नाइट्रेशन से हैंडल करेंगे, बाद में मैं यहाँ पे उसको रिडक्शन से हैंडल करूंगा। तो NO2 इज रिएक्ट विद रिड्यूस विद NH2। फिर यहाँ पे मुझे दिखाया गया है कि पेरा टोल्यूडीन बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड को मुझे पेरा टोल्यूक एसिड में ले जाना है। तो यहाँ पे मुझे निकालना है CuCN KCN को साइनेट से, फिर उसका मैं हाइड्रोलिसिस करूंगा, तो साइनेट का हाइड्रोलिसिस CWH में हो जाएगा। नेक्स्ट 60 में दिखाया गया है राइट द फॉलोइंग कन्वर्जन्स। जैसे मेरे पास नाइट्रोबेंजीन को मुझे एसिटेनिलाइड में कन्वर्ट करना है, तो पहले मैं नाइट्रोबेंजीन का रिडक्शन करवाऊंगा विद द हेल्प ऑफ SNHCl या मैं FeHCl भी यहां पे यूज करता हूं, राइट। तो इस कन्वर्टेड इनटू पेरा नाइट्रो एनिलीन, सॉरी यहां पे NO2 नहीं आएगा ना, सॉरी एनिलीन में चला जाएगा, और फिर इसका एसिटाइलेशन करूंगा तो वो एसिटेनिलाइड में चला जाएगा। फिर एसिटेनिलाइड को पेरा नाइट्रो एनिलीन में मुझे ले जाना है, तो एसिटेनिलाइड का पहले मैं नाइट्रेशन करूंगा, तो ओर्थो और पेरा दोनों मिलेगा, लेकिन मुझे मालूम है ये जो प्रोडक्ट है वो मेरी मेजर प्रोडक्ट है,
फिर उसका मैं हाइड्रोलिसिस कराऊंगा तो NH2 में चला जाएगा तो मुझे पेरानाइट्रोएनिलीन मिल जाएगा। 61 नंबर का क्वेश्चन है, वो थोड़ा अलग तरीके से यहां पे आपको दिया गया है। आप पहले समझिए क्वेश्चन क्या हुआ है, क्या दिया हुआ है। आपने आपको यहां पे कहा गया है कि सोल्यूशन कंटेन्स 1 ग्राम मोल ईच ऑफ पेरा टोल्यूइन डायजोनियम क्लोराइड, पेरा टोल्यूइन डायजोनियम क्लोराइड जो यहां पे दिया गया है यहां पे, राइट। और दूसरा है पेरा नाइट्रोफिनाइल डायजोनियम क्लोराइड, दिस इज पेरा नाइट्रोफिनाइल डायजोनियम क्लोराइड। टू दिस 1 ग्राम मोल ऑफ अल्कलाइन सोल्यूशन ऑफ फिनोल इज एडेड, सो प्रिडिक्ट द मेजर प्रोडक्ट एंड एक्सप्लेन योर आंसर। तो वो ये दोनों में से हमें मालूम है, ये जो नाइट्रो ग्रुप है ना वो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होते हैं और मिथाइल है वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, होने की वजह से यहां पे इलेक्ट्रॉन डोनेट हो जाए, यहां से विड्रॉ हो जाएंगे। मैं आपको फिर से समझाना चाहता हूं, जैसे वो फिनोल है जो उसका मैंने NaOH के साथ उसका जो रिएक्शन है नियर अबाउट pH मेरा 9 to 10 के बीच में मैंने यहां पे लिया हुआ है। आप देखिए मैं क्या समझा रहा हूं आपको, इन अल्कलाइन मीडियम फिनोल फर्स्ट फॉर्म्स फिनोक्साइड आयन विच इज मोर इलेक्ट्रॉन रिच, क्योंकि फिनोल फिनोक्साइड में चले जाने की वजह से इलेक्ट्रॉन रिच है, सो हेंस मोर रिएक्टिव देन फिनोल। अभी कपलिंग रिएक्शंस में क्या होता है कि द कपलिंग रिएक्शंस बिटवीन डायजोनियम सॉल्ट इज एन एग्जांपल ऑफ अ इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस होता है। तो इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन में जो डायजोनियम सॉल्ट है वो तो इलेक्ट्रोफाइल की तरफ बिहेव करेंगे और जो मेरा फिनोक्साइड है वो न्यूक्लियोफाइल की तरफ बिहेव करेगा। तो जितना बढ़िया इलेक्ट्रोफाइल होगा यानी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी जितनी ज्यादा होगी, यानी ये जो आप देख रहे हैं ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल है और ये वीकर इलेक्ट्रोफाइल है, तो ये अच्छी तरह से अपना रिएक्शंस कर पाएगा। सो ड्यू टू द इलेक्ट्रो विड्रॉइंग इफेक्ट ऑफ NO2 ग्रुप पेरानाइट्रोफिनाइल डायजोनियम केटायन इज अ स्ट्रॉन्गर न्यूक्लियोफाइल देन पेरा टोल्यूइन डायजोनियम केटायन, सो दे कपल्स प्रेफरेंसली विद अ फिनोल टू फॉर्म अ 4-hydroxy-4-nitro-azobenzene। ये जो प्रोडक्ट है वो मुझे यहां पे मिल जाएगा। फिर यहां पे दिया गया है कि हाउ विल यू ब्रिंग आउट द फॉलोइंग कन्वर्जन, मुझे इसमें से ये बनाना है। तो फिर मुझे पहले तो क्या चला जाना पड़ेगा, पेरा नाइट्रो एनिलीन है, पहले मैंने उसका न्यूक्लियर ब्रोमिनेशन कराऊंगा। तो मुझे ये ब्रोमिनेशन में क्या होगा, NH2 की जो दो जगह है यहां पे, तो यहां पे ब्रोमिन मुझे मिलेगा, ये NH2 है, यहां पे NH2 है। फिर मैं उसका डायजोटाइजेशन कराऊंगा तो यहाँ पे N2Cl में चला गया है। फिर मैं उसका सेंड मेयर रिएक्शंस कराऊंगा तो जहां पे N2Cl था वहां पे ब्रोमीन चला गया है, तो मुझे मिल गया 3-4-5-tri-bromo-nitro-benzene। नेक्स्ट मुझे यहां पे दिया गया है कि हाउ विल यू कैरी आउट द फॉलोइंग कन्वर्जन, मुझे ये कन्वर्जन करना पड़ेगा क्योंकि मेरे पास बेंजीन है और मुझे ये लेना है। तो मुझे सबको मालूम ही है कि ये किस तरह से मैं पहले उसका नाइट्रेशन करूंगा तो बेंजीन में से नाइट्रोबेंजीन हो जाएगा, नाइट्रोबेंजीन तो मुझे यहां पे एनिलीन में चला जाना पड़ेगा, फिर एनिलीन को मुझे कंट्रोल करना पड़ेगा जो मैंने प्रोटेक्ट करना पड़ेगा एसिटिनिलाइड, फिर मैं नाइट्रेशन करूंगा और फिर उसका हाइड्रोलिसिस करूंगा तो वो मुझे पेरा नाइट्रो एनिलीन मुझे मिलेगा। सेम क्वेश्चन मुझे यहां पे पूछा गया है, हाउ विल यू कैरी आउट द फॉलोइंग कन्वर्जन, यहां पे मुझे ब्रोमीन लेना है तो मुझे मालूम है कि पहले मैं एनिलीन का डायजोटाइजेशन करूंगा तो BDC बनेगा, फिर उसको HBF4 के साथ ट्राई करूंगा तो बेंजीन डायजोनियम टेट्राफ्लोरोबुरेट हो जाएगा, फिर उसका मैं जो रिएक्शन NaNO2 कॉपर के साथ करूंगा तो नाइट्रोबेंजीन, और फिर उसका ब्रोमिनेशन यानी न्यूक्लियर ब्रोमिनेशन से मुझे मेटा ब्रोमो नाइट्रोबेंजीन मिलेगा। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन मुझे दिया गया है कि हाउ विल यू कैरी आउट द फॉलोइंग कन्वर्जन, मुझे NH2 में यहां पे दो जगह पे देखिए मुझे यहां पे NO2 लाना है और दो जगह पे ब्रोमीन लाना है, तो मैं पहले क्या करूंगा, देखिए यहां पे जो कन्वर्जन मुझे यहां पे दिया गया है तो मुझे पहले एनिलीन का एसिटाइलेशन करना पड़ेगा पिरिडीन की प्रेजेंस में, तो मुझे एसिटेनिलाइड में, फिर मैंने उसको क्या किया हुआ है प्रोटेक्ट किया हुआ है, नाइट्रो ग्रुप एज ए मेजर प्रोडक्ट मुझे मिलेगी, इसका हाइड्रोलिसिस मैंने किया हुआ है तो वो पेरा नाइट्रो एनिलीन है, फिर उसका ब्रोमीन और एसिटिक एसिड के साथ रिएक्शंस करवाया है तो ये प्रोडक्ट मुझे मिलेगी, फिर उसका नाइट्रस एसिड के साथ रिएक्शन करवाया तो ये BDC में चला गया और H3PO2 के ये निकल गया और ये मुझे प्रोडक्ट मिल गया है। दूसरा कन्वर्जन इसी तरह से मुझे यहां पे दिया गया है कि आपको ये बनाना है कि एनिलीन टू दो जगह पे ब्रोमीन है, एक जगह पे आयोडीन है और नाइट्रो ग्रुप मुझे लाना है।
तो आप कैसे लाएंगे ये मुझे इस तरह से, तो ये तो सिंपल है कि जो मैंने इस तरह से यहां पे लिया हुआ है तो उसको मैं आगे बढ़ाऊंगा KI के साथ प्रोसेस कराऊंगा BDC का, तो वो IOD यहां पे चला जाएगा। ये जो प्रोसेस मैंने वो भी दिखाया था तो उसमें मुझे सिंपल KI यूज करना है। यहां पे मुझे अभी नेक्स्ट दिया हुआ है मैचिंग द कॉलम्स। मैचिंग द कॉलम्स में हमारे पास यहां पे है एमोनोलिसिस है, तो मुझे मालूम है एमोनोलिसिस तो वो अल्काइल हैलाइड्स के एमोनिया के साथ गैब्रियल थैलेमाइड जो प्रोसेस होती है वो रिएक्शंस ऑफ थैलेमाइड विद KOH के साथ हॉफमेन में तो एक कम हो जाता है यानी एमाइन विद अ लेसर नंबर ऑफ कार्बन एटम और कार्बाइल एमाइन विच इज अ डिटेक्शन फॉर द प्राइमरी एमाइन। उस तरह से 67 में मुझे दिया गया है कि बेंजीन सल्फोनाइल क्लोराइड तो हमें मानते हैं इसको हिंसबर्ग रिएजेंट सल्फानिलिक एसिड ज्विटर आयन में है, अल्काइल डायजोनियम सॉल्ट से वो अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाते हैं और एराइल डायजोनियम सॉल्ट्स वो डाइस की तरह हम यूज कर पा रहे हैं। अभी यहाँ पे थोड़ा आपको देखना पड़ेगा ये एसर्टेशन रीजन टाइप के क्वेश्चंस यहाँ पे डाले गए हैं। आपको देखना है कि फर्स्ट है बोथ एसर्टेशंस एंड रीजंस आर रॉन्ग। आप देख लीजिए पहले बार बोथ एसर्टेशंस एंड रीजंस आर करेक्ट स्टेटमेंट्स बट रीजन इज नॉट करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ एसर्टेशन। तीसरा एसर्टेशन करेक्ट है लेकिन रीजन रॉन्ग है। चौथा वाला है बोथ एसर्टेशंस एंड रीजंस आर करेक्ट एंड रीजन इज करेक्ट एक्सप्लेनेशन। और लास्ट वन है एसर्टेशंस इज अ रॉन्ग स्टेटमेंट बट रीजन इज द करेक्ट स्टेटमेंट, राइट। तो उसकी तरह से हम यहाँ पे 68 में आगे बढ़ रहे हैं। आपको यहाँ पे क्या दिया गया है आप देखिए, आपको दिया गया है कि एसाइलेशन ऑफ एमाइंस गिव्स अ मोनो सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट वेर अल्काइलेशन ऑफ एमाइंस गिव पोली सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट। आपको समझ में आ गया मैं क्या यहाँ पे आपको दिखाना चाहता हूं। आपको जो एसर्टेशन रीजंस में यहाँ पे जो समझाया गया है आप देखिए 68 नंबर में जो आपको दिखाया गया है तो उसमें जो आंसर है सी ही होगा क्योंकि आपका एसर्टेशन तो करेक्ट ही है लेकिन रीजन इज द रॉन्ग स्टेटमेंट। तो रीजन क्या रॉन्ग है तो कि उसका करेक्ट रीजन क्या होना चाहिए, ड्यू टू डी लोकलाइजेशन ऑफ द लॉन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ऑफ द नाइट्रोजन एटम ओवर द कार्बोनिल ग्रुप इन एसाइल डेरिवेटिव्स द इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑफ नाइट्रोजन एटम डिक्रीज टू सच एन एक्सटेंट दैट इट डज नॉट एक्ट एज अ न्यूक्लियोफाइल एट ऑल। सो उसकी वजह से क्या होगा, हेंस डू नॉट रिएक्ट विद अनदर मॉलिक्यूल ऑफ एसिटाइलेटिंग एजेंट्स, तो वो इस तरह से वर्क नहीं कर पाएगा। नंबर 69 में हमें यहां पे दिया गया है तो 69 में भी आप देखिए हॉफमैन ब्रोमेमाइड रिएक्शन इज गिवन बाय प्राइमरी एमाइंस, तो ये सही है। रीजन क्या है, प्राइमरी एमाइंस आर मोर बेसिक देन सेकेंडरी, नो ये तो गलत है क्योंकि इसका करेक्ट रीजन ये होना चाहिए कि ब्रोमीन एंड NaOH के साथ प्राइमरी एमाइंस आर कन्वर्टेड इनटू आइसोसाइनेट्स व्हिच अपॉन अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस गिव्स अ प्राइमरी एमाइन, ये होना चाहिए। नेक्स्ट 70 में आपको दिया गया है, आप देखिए 70 में आपको क्या दिया गया है, एन इथाइल बेंजीन सल्फोनेमाइड इज सॉल्यूबल इन अल्कली। तो एसर्टेशन में आप देखिए 70 में क्या होगा, डी आंसर आएगा। डी का मतलब बोथ आर करेक्ट है, हाइड्रोजन अटैच टू नाइट्रोजन ये भी करेक्ट है, राइट। और इसका जो सही रीजन है वो भी इस तरह से हम दिखा सकते हैं तो उसमें तो मुझे कुछ ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। 71 में मुझे यहां पे दिखाया गया है कि NN डाइथाइल बेंजीन सल्फोनेमाइड इज इनसॉल्युबल इन अल्कली, राइट। तो देखिए ये इनसॉल्युबल इन अल्कली है, यस बराबर है। सल्फोनाइल ग्रुप अटैच टू नाइट्रोजन एटम इज स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, लेकिन आप देखिए इसमें क्या हुआ है 71 में, करेक्ट एक्सप्लेनेशन क्या होना चाहिए कि एसिड हाइड्रोजन इज नॉट प्रेजेंट ऑन द नाइट्रोजन एटम, therefore NN diethyl benzene sulfonamide is insoluble in alkali, समझ में आ रहा है। तो ये थोड़ी दिक्कत यहां पे दिखाई दे रही है। 72 में हमें यहां पे दिखाया गया है acetations में only a small amount of hydrochloric acid is required in the reduction of nitro compounds with iron scrap and HCl in the presence of steam, समझ में आ रहा है। जो यहां पे है आप देखिए बोथ एसर्टेशंस और रीजंस भी दोनों सही है और उसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। 73 में हमें यहां पे दिखाया गया है, आप देखिए 73 में कि एरोमेटिक प्राइमरी एमाइंस कैन बी प्रिपेयर्ड बाय गैब्रियल, नहीं पूरा रॉन्ग है, राइट। क्योंकि हो ही नहीं पा रहा है। 73 में आप देखेंगे तो क्या होगा, एरोमेटिक प्राइमरी एमाइंस कांट बी प्रिपेयर्ड बाय गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस और इसका रीजन भी रॉन्ग है।
रीजन क्या है एराइल हैलाइड्स अंडरगो न्यूक्लियोफिलिक विद एनायंस नहीं होना चाहिए. एराइल हैलाइड्स डू नॉट अंडरगो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन विदाउट विद एनायन फॉर्म्ड बाय थैलेमाइड. 74 में मुझे यहां पे दिया गया है वो है एसर्टेशन है एसिटेनिलाइड इज लेस बेसिक देन एनिलीन. ये मुझे यहां पे दिया गया है. और दूसरा मुझे यहां पे दिया गया है 74 में तो देखिए एसिटेलेशन ऑफ एनिलीन डिक्रीज बराबर है सही है बोथ है और इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी यहां पे दिखाया हुआ है. तो ये थोड़ा एसिटेशन रीजन का क्वेश्चन खत्म हो गया. अभी यहां पे मुझे यहां पे एक लॉन्ग आंसर जो क्वेश्चन है उसमें अ हाइड्रोकार्बन ए C4H8 आपको दिया है यानी 4 × 2 = 8 है यानी ये साइक्लोब्यूटेन भी हो सकता है या ब्यूटोनिन भी हो सकता है. ऑन रिएक्शंस विद हाइड्रोक्लोरिक एसिड गिव अ कंपाउंड C4H9Cl. समझ में आ रहा है. विच ऑन रिएक्शंस विद 1 mole ऑफ अमोनिया गिव्स कंपाउंड सी. ऑन हीटिंग विद NaNO2 एंड HCl फॉलोड बाय ट्रीटमेंट विद वाटर कंपाउंड सी यील्ड एन ऑप्टिकली एक्टिव अल्कोहल भी दिखा रहे हैं. ओजोनोलिसिस ऑफ ए जो मेरे पास था वो गिव्स अ 2 moles ऑफ एसिटाल्डिहाइड यानी दोनों एसिटाल्डिहाइड का मतलब ये सिमेट्रिक होना चाहिए. तो मुझे उसके जो पूरे रिएक्शन है वो मुझे दिखाने पड़ेंगे यानी मेरे पास जो कंपाउंड है क्योंकि मोलेक्यूलर फॉर्मूला जो मुझे यहां पे दिखाई दे रही है वो है CnH2n स्टाइल की फॉर्मूला है. तो उसमें मुझे N=4 लिखेंगे और तो मुझे मिलेगा ब्यूटटूइन और ब्यूटटूइन का जो ओजोनोलिसिस यहां पे दिखाया गया है ब्यूटटूइन का तो वो आपको मालूम है कि 2 acetaldehyde यानी मेरा ए कंपाउंड यहां पे मिल गया है. अभी जो ए कंपाउंड यहां पे मिला था उसका मैंने हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्शंस करवाया है तो उसमें वो सिमेट्रिक है. सिमेट्रिक होने की वजह से इसमें कोई मार्कोनिको रूल मुझे अप्लाई नहीं करना है तो वो मुझे यहां 2-chloro-butane मिल गया है. और जो 2-chloro-butane का मैंने रिएक्शंस अमोनिया के साथ किया था तो मुझे यहां पे ब्यूटेन 2-amine मिला है. ये ब्यूटेन 2-amine भी काइराइल है. देखिए ये भी काइराइल कंपाउंड है. और जो उसका NaNO2HCl के साथ रिएक्शन का तो जहां पे NH2 का OH के साथ रिप्लेसमेंट ही मुझे करना है तो वो मुझे ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड यहां पे मिल गया है. तो आपको यहां पे दिखाया गया था कि आइडेंटिफाई द कंपाउंड A2D एंड एक्सप्लेन द रिएक्शंस इन वोल्ड. तो पूरा रिएक्शंस यहां पे आपको यहां पे दिखाया गया है. समझ में आ रहा है. नेक्स्ट क्वेश्चन मुझे 76 में यहां पे दिया है वो है अ कलरलेस सब्सटेंस. यहां पे कलरलेस सब्सटेंस दिया हुआ है C6H7N sparingly soluble in water. ये aromatic ही होना चाहिए and gives a water soluble compound B on treating with mineral acid, right? फिर यहां पे मुझे आगे बताया गया है on reacting with chloroform यानी carbylamine test की बात कर रहे हैं यानी ये primary ही होना चाहिए तो वो obnoxious smell due to the formation of compound C यानी isocyanate बनना चाहिए C. अभी जो A वाला मेरा compound है वो benzene sulfonyl chlorides के साथ react करते compound D बनाता है which is soluble in alkali यानी ये वो primary ही है. तो with NaNO2 and HCl right they forms a compound E which reacts to phenol in alkaline medium. ओके फाइन. तो ये पूरा हमें पिक्चर यहां पे मालूम हो गया है कि कंपाउंड मेरा जो है वो है एनिलीन तो उसका हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्शंस करवाया है तो एनिलीनियम हाइड्रोक्लोराइड या एनिलीनियम क्लोराइड भी हम बोल सकते हैं. तो वो जो है क्लोरोफॉर्म के साथ रिएक्शंस किया तो उसने बेंजीन आइसोनाइट्राइल या बेंजीन आइसोसाइनाइड या बेंजीन कार्बाइलेमाइन. फिर उसका जो कंपाउंड है वो एन सोल्यूबल अल्कली में भी यहां पे हो गया है. डायजोटाइजेशन किया तो उसका एजो डाई मुझे यहां पे मिल रहा है. ऑरेंज डाई मुझे यहां पे मिल रही है बेंजीन की राइट. तो इस तरह से हम यहां पे पैराहाइड्रोक्सी एजोबेंजीन की जो ऑरेंज डाई मिल रही है तो ये एफ कंपाउंड है. तो पूरी तरह से हम यहां पे इस तरह से 76 का सॉल्यूशंस दिखा पा रहे हैं. और ये लास्ट जो हमारा क्वेश्चंस है 77 नंबर का. तो 77 नंबर में मुझे यहां पे दिखाया गया है कि प्रिडिक्ट द रिएजेंट और द प्रोडक्ट इन द फॉलोइंग रिएक्शन सिक्वेंसेस. तो मुझे ये एक है यहां पे दो है तीन है चार है पांच है वो मुझे दिखाना पड़ेगा. तो आपको मालूम होगा कि यहां से यहां जाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा. SnCl2 या SnHCl या मैं FeHCl भी ले सकता हूं ना यहां पे. समझ में आ रहा है. ये आइदर मैं FeHCl भी यहां पे मैं ले सकता हूं. तो मुझे उसका पिरिडीन के साथ रिएक्शन हुआ हमें मालूम है. अभी इसका नाइट्रेशन होगा यहां पे तो नाइट्रो ग्रुप तो दोनों यहां पे चले जाएंगे. दोनों नाइट्रो ग्रुप यहां पे मिलेंगे मुझे CH3 में. तो ये मुझे दूसरा वाला कंपाउंड यहां पे मुझे मिला आइदर और राइट. अब तो ये जो कंपाउंड मुझे मिल रहा है
फिर तीसरा वाला यहाँ पे दिखाया गया है कि भाई उसको एनएच टू यानी हाइड्रोलिसिस करना पड़ेगा, फिर मुझे एनएनओ टू एचसीएल के साथ जाना पड़ेगा, तो वो वहां पे वो जो बीडीसी कंपाउंड मुझे यहाँ पे है वो तो कन्वर्ट हो जाएगा, फिर पांचवा में एच थ्री पीओ टू लगा तो वो निकल जाएगा, तो इस तरह से मुझे 1 2 3 4 5 का कॉम्बिनेशन यहाँ पे मिल रहा है। तो ये जो पूरा हमने हमारी जो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की जो जर्नी थी वो आज यहाँ पे खत्म हो रही है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम्स है इसमें तो आप मुझे डेफिनेटली बताइए कि भी सर जी इसमें, क्योंकि मैंने पूरा एग्जाम्पलर इसके आगे एक्सरसाइज इसके आगे एनसीईआरटी के इनटेक्स्ट सॉल्व अनसॉल्व क्वेश्चन और फिर जो दर्पण के जो भी एमसीक्यूज है वो हम हमारे लाइव जो सेशन होते हैं उसमें लेते हैं, फिर जेडब्ल्यू नीट के भी हम क्वेश्चन उसमें निकालते हैं, फिर उसमें गुदसेट या कोई बोर्ड में पूछे गए जो क्वेश्चन है वो भी हम इसमें निकाल रहे हैं। यानी पूरा जो हमारा 360 डिग्री का जो व्यू है वो पूरा हमने यहाँ पे देख लिया है। तो हम यहीं पे रुकेंगे, नेक्स्ट में हम नए चैप्टर के साथ मिलेंगे। थैंक यू वेरी मच।